Welcome to Only Wisdom. In this video, we will be dealing with the nature of political theory. In the previous video, we have studied the meaning, definition, and evolution of the political theory. This video is exclusively on the nature of political theory. So, political theory has a long tradition spreading over 2.5 millenniums. Since the classical period in ancient Greece, it has taken many twists and turns under the various schools of thought, such as normative and positivist school, logical positivist school, behavioralist school, and positive behavioralist school. We will be dealing with these schools in the later videos. So, if we talk about the nature of political theory, it has three elements. Georges Sabine, he wrote the history of political science in 1937, and he has given the three factors of the political theory. The first is factual, second is causal, and third is evaluative. तो ये factual factor क्या होते हैं? Factual factors are those which relate to the facts of the political reality. जो पॉलिटिकल रियलिटी से रिलेट करने वाले फैक्ट्स हैं, जो फैक्ट्स पॉलिटिकल रियलिटी से संबंधित होते हैं, उनको कहते हैं फैक्चुअल. सेकंड इज कॉजल. कॉजल फैक्टर्स आर दोज विच सीक्स टू बिल्ड अ कॉजल थियोरी. कॉजल थियोरी क्या होती है? दैट सीक्स टू एस्टैब्लिश द रिलेशनशिप बिटवीन कॉज एंड इफेक्ट. किसी फिनोमिना का क्या कॉज है और उसका क्या रेपरकर्शन होगा, उसका क्या इफेक्ट होगा, दैट कम्स अंडर द कॉजल थियोरी. थर्ड इज इवेल्युएटिव. दिस इज बेस्ड ऑन द वैल्यू जजमेंट. Here comes the empirical and normative terms. So traditional political theory was largely normative. It is generally considered. और जो modern political theory है, it is empirical. But this is not the case. Because अगर हम देखते हैं एरिस्टोटल के वर्क्स को, Aristotle has studied 158 constitutions and he has given his classification of the constitutions. So that is rich in the empirical content despite being the traditional political theory. In the same way, जो Montesquieu has given the theory of separation of power, that is also empirical. लेकिन अगर हम मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं, जैसे थियोरी ऑफ जस्टिस जॉन रॉल्स की या थियोरी ऑफ जस्टिस जो रॉबर्ट नॉजिक की है, ये सब क्या है? दैट इज रिच इन दी नॉर्मेटिव कंटेंट. जो नॉर्मेटिव थियोरी क्या होती है? बेसिकली जो नॉर्मेटिव थियोरी है, ये दिस इज कंसर्न्ड विद डिटरमाइनिंग एंड प्रिस्क्राइबिंग द वैल्यूज. अगर हम एम्पिरिकल थियोरी को देखें तो इट इज़ बेस्ड ऑन द ऑब्जर्वेशन ऑफ द फैक्ट्स थ्रू सेंस एक्सपीरियंस. बेसिकली ये फैक्ट्स के साथ कंसर्न्ड है. नेक्स्ट इज political theory is interdisciplinary in nature. What does this mean? It means that political theory seeks to utilize the theories and methods of the other disciplines. For example, if we take the help of geography to study the politics, तो उसका resultant discipline क्या होगा? That is geopolitics. Similarly, the political sociology, political psychology, political philosophy, political history are the result of the interdisciplinary nature of the political theory. Next is theory and science. Political theory is considered as theory as well as the science. Political theory जो science और theory दोनों है. If we look at the exponents of positivism, logical positivism and behavioralism, तो उन्होंने पॉलिटिकल साइंस को एक प्योर साइंस बनाने पर जोर दिया है ताकि वो इसकी वैलिडिटी को टेस्टिफाई कर सके, इसकी वैलिडिटी को वेरीफाई कर सके. लेकिन पॉलिटिकल थ्योरी ये काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव है. ड्यू टू इट्स सब्जेक्टिविटी दे फेल्ड टू मेक इट अ प्योर साइंस. उनको इसमें असफलता मिली है. नेक्स्ट इज ब्रॉडर एरिया ऑफ स्टडी. क्योंकि पॉलिटिकल थ्योरी जो है दैट इज़ इंटरडिसिप्लिनरी, मल्टी डिसिप्लिनरी इन नेचर, तो पॉलिटिकल थ्योरी का जो एरिया ऑफ स्टडी है दैट इज़ ब्रॉड एंड इट सीक्स टू स्टडी द वाइड रेंज ऑफ फिनोमिना
from formal institutions to informal institution, political behavior. ट्रेडिशनल पॉलिटिकल थ्योरी की बात करें तो दैट वाज लार्जली कंसर्न्ड विद द फॉर्मल इंस्टीट्यूशन, लेकिन जो कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल थ्योरी है ना सिर्फ उसमें फॉर्मल इंस्टीट्यूशन बल्कि इनफॉर्मल इंस्टीट्यूशन, इनफॉर्मल प्रोसेसेस, पॉलिटिकल बिहेवियर्स, इन सब की स्टडी भी की जाती है, विच मेक्स इट्स एरिया ऑफ स्टडी मच मोर वाइडर. Next is descriptive as well as prescriptive. Political theory is descriptive as well as prescriptive. As we have studied in the previous slides, एक जगह पे टर्म आया था फैक्चुअल फैक्टर्स, तो उसी से रिलेट करता है ये. जो पॉलिटिकल थियोरी है इट सीक्स टू डिस्क्राइब द फैक्ट्स ऑफ पॉलिटिकल रियलिटी एंड ऑन बेसिस ऑफ दीज फैक्ट्स इट सीक्स टू प्रिस्क्राइब व्हाट ought to do or what ought to be. For example, if we are to study the electoral process in a particular place, अगर हमें किसी प्लेस का इलेक्ट्रल प्रोसेस को स्टडी करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू गो थ्रू द फैक्ट्स, और एंड ऑन द बेसिस ऑफ दीज फैक्ट्स वी हैव टू मेक आवर ऑब्जर्वेशन, वी हैव टू ड्रॉ आउट द कंक्लूजन्स, और उसी के बेस पे हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं. Next is it entails both science and philosophy. For example, जो जॉर्ज कैटलिन वो बोलते हैं कि जो पॉलिटिकल थियोरी है इट इज़ इटसेल्फ डिवाइडेड इनटू पॉलिटिकल साइंस एंड पॉलिटिकल फिलॉसफी. पॉलिटिकल थियोरी जो है वो अपने आप में डिवाइडेड है पॉलिटिकल साइंस और पॉलिटिकल फिलॉसफी में. इट मीन्स जो पॉलिटिकल साइंस और पॉलिटिकल फिलॉसफी है दे आर द इनसेपरेबल पार्ट ऑफ द पॉलिटिकल थियोरी. फर्दर ही सेज that political science deals with the facts of political life while political philosophy is concerned with the values. जो political theory है ये political life के फैक्ट से डील करती है, और ऑन द अदर हैंड अगर हम देखते हैं तो ये वैल्यूज़ के साथ भी उतनी ही कंसर्न्ड है. एंड्रयू हैकर क्या बोलते हैं इस कॉन्टेक्स्ट में? ही सेज दैट एवरी थियरिस्ट प्लेज अ डबल रोल. ही इज़ अ पार्ट साइंटिस्ट एंड पार्ट फिलोसफर. एंड्रयू हैकर बोलते हैं कि हर एक थियोरिस्ट डबल रोल प्ले करता है. ही इज़ पार्ट साइंटिस्ट और वो पार्ट फिलोसफर भी है. सो दस वी कैन से दैट पॉलिटिकल थियोरी एंटेल्स बोथ पॉलिटिकल साइंस एंड पॉलिटिकल फिलोसफी. नेक्स्ट इज इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम आइडियोलॉजी. पॉलिटिकल थियोरी आइडियोलॉजी से डिफरेंट है. फॉर एग्जाम्पल, इफ़ वी टेक द स्टेटमेंट ऑफ एंड्रयू हैकर, तो वो क्या बोलते हैं कि थ्योरी वेदर इट टेक्स द करेक्टर ऑफ फिलोसफी और साइंस मस्ट बी डिस्पैशनेट एंड डिसइंटरेस्टेड. व्हेन क्लाउडेड बाय द आइडियोलॉजी इट इज़ बाउंड टू बी डिस्टॉर्टेड. व्हाट डज दिस मीन्स? इट मीन्स जो पॉलिटिकल थ्योरी है इट मस्ट बी डिस्पैशनेट एंड डिसइंटरेस्टेड. वी हैव डिस्कस अबाउट दीज टर्म्स डिस्पैशनेट एंड डिसइंटरेस्टेड इन द प्रीवियस वीडियोज़. डिस्पैशनेट एंड डिसइंटरेस्टेड होनी चाहिए थियोरी. इसका मतलब है कि इसमें जो थियोरिस्ट है उसका किसी भी प्रकार से कोई भी पर्सनल इंटरेस्ट, ग्रुप इंटरेस्ट, क्लास इंटरेस्ट सामने नहीं आना चाहिए. इट मस्ट बी न्यूट्रल. एंड अगर ये आइडियोलॉजी इसके ऊपर हावी हो जाती है इट इज़ बाउंड टू बी डिस्टॉर्टेड. इन ब्रीफ इट कैन बी कंक्लूडेड कि जो पॉलिटिकल थ्योरी है ये एवर चेंजिंग सब्जेक्ट है. जैसे हम देखते हैं क्लासिकल ग्रीस से लेके मॉडर्न पीरियड तक इसका नेचर चेंज होता आया है. इसने वेरियस प्रॉब्लम्स को एम्ब्रेस कर लिया है अपने में, और इसका एरिया काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड हुआ है. तो इट कैन बी कंक्लूडेड दैट इट इज़ एन एवर ग्रोइंग डिसिप्लिन. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग टू द लेसन. सब्सक्राइब टू द चैनल, like, share and comment on the video. Stay tuned.